नमस्कार साथियों, मैं योगी रामरस AFPMS योगा पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मैंने योग के अंदर 5 विश्व रिकॉर्ड बनाए हैं और जो पहला विश्व कीर्तिमान है वो मेरा सूर्य नमस्कार में है। और सूर्य नमस्कार तो आप सब जानते ही हैं। सूर्य नमस्कार में 12 क्रियाएं होती है जो सरल भी है, दिखने में बहुत कठिन है, लेकिन सूर्य नमस्कार का अभ्यास संपूर्ण शरीर को अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करता है और योग सभी को जोड़ता है। और उसी योग के माध्यम से मैं AFPMS योगा जो हमारा YouTube चैनल है उसके माध्यम से आपसे हम जुड़ना चाहते हैं, जिससे आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रह सकें। खांसी और कफ को हम योग के माध्यम से कैसे ठीक करें, क्योंकि हमारा जो श्वसन तंत्र है उसमें संक्रमण या एलर्जी के कारण हमारे गले के अंदर कफ का जमना या सूखी खांसी का होना, इन सब से हमारे सीने में दर्द उठने लगता है और शरीर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। आइए हम योग के योगासनों से या योग की क्रियाओं से कैसे हमारे कफ और श्वसन तंत्र की जो समस्या उसको दूर करेंगे। आप आराम से अपनी योग मैट पर बैठ जाएं, कमर गर्दन रीढ़ की हड्डी सीधी रखें, हाथ जोड़िए, प्रणाम मुद्रा में आ जाएं, श्वास भरेंगे और ओम का उच्चारण करेंगे। ओम। आराम से आंखें खोल लें। खांसी और कफ बैलेंस रहे उसके लिए आप आराम से पहले सूर्य भेदी प्राणायाम का अभ्यास करें। सूर्य भेदी, हमारे शरीर के अंदर कई प्रकार की नाड़ियां हैं, यानी 72,900 नाड़ियां हैं। 72,900 नाड़ी के अंदर मुख्य जो नाड़ियां हैं वो 3 है, इगला, पिगला और सुषुम्ना। जिस प्रकार से गंगा, यमुना, सरस्वती तीनों नदियां प्रमुख है, ऐसे ही शरीर में 3 नाड़ियां प्रमुख है। इगला नाम की नाड़ी, पिगला नाम की नाड़ी और सुषुम्ना नाम की नाड़ी। गंगा यमुना के हम दर्शन करते हैं, सरस्वती लुप्त है। वैसे ही हमारे इगला और पिगला, हमारा दायां वाला नाक इगला है, बायां वाला नाक पिगला है, लेकिन जो सुषुम्ना है वो पूरी तरह लुप्त है। उसे हम योग की साधना से वापिस जागृत कर सकते हैं। तो आइए हम सूर्य भेदी प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। सूर्य भेदी प्राणायाम करने के लिए आप आराम से कोई से भी आसन में बैठ जाएं। हमारा जो दायां वाला सुर है ये सूर्य स्वर है, बायां वाला सुर है ये चंद्र स्वर है। दाएं नाक वाले स्वर को सूर्य स्वर कहते हैं और बाएं नाक वाले स्वर को चंद्र स्वर कहते हैं। आपको सुनने में बहुत कठिन लग रहा होगा क्योंकि ये साधना ही ऐसी है, लेकिन आप एक बार और इसे सुने। एक बार में समझ में नहीं आए तो आप दोबारा सुने, फिर सुने, क्योंकि सूर्य भेदी प्राणायाम बहुत ही जरूरी है हमारे खांसी और कफ को बैलेंस करने के लिए। सूर्य यानी दायां वाला स्वर, जो हमारा दायां वाला नोस्ट्रिल है ये हमारा सूर्य स्वर है। दाएं नाक से श्वास लेना है, बाएं से छोड़ना है। एक बार देखिए, दाएं से लिया और बाएं से छोड़ दिया, फिर दाएं से लिया और बाएं से छोड़ दिया, फिर दाएं से लिया और बाएं से छोड़ दिया। ऐसे लगातार 10 बार करेंगे। करिए। आराम से रिलैक्स हो जाएं, पूरा शरीर ढीला छोड़ दें। कम से कम शुरू में 10 बार, 20 बार और फिर 40 से 50 बार इस अभ्यास को लेके जाना। थकान हो तो रोक दें। उसके बाद आप आराम से मंडूकासन में चले जाएं। ये हमारा मंडूकासन का अभ्यास है। आराम से
वज्रासन में बैठ जाइए, क्योंकि कफ को और खांसी को दूर करने के लिए पेट का साफ होना बहुत जरूरी है, पाचन तंत्र का मजबूत होना बहुत जरूरी है, और उसके लिए मंडूकासन का अभ्यास आराम से दोनों मुट्ठियां बंद करके दाएं बाएं नाभि के पास में लगा ले और श्वास छोड़ते हुए आगे झुक जाए। कम से कम ऐसे 10 बार करेंगे, फिर श्वास बढ़ते हुए ऊपर आएंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे झुक जाएंगे। और होल्ड कर दें। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। आराम से रिलैक्स हो जाएं, पूरा शरीर ढीला छोड़ दें, रिलैक्स हो जाइए। इस अवस्था से बाहर आ जाएं वज्रासन की, और सिद्धासन में बैठ जाएं। थोड़ा सा हम कपाल भाती करेंगे, कपाल भाती भी बहुत जरूरी है। ज्ञान मुद्रा में चले जाएं, श्वास बाहर फेंकेंगे, पेट अंदर खींचेंगे, चेहरे पे प्रसन्नता रखें, अभ्यास जारी रखें। श्वास बाहर फेंकना, पेट अंदर खींचना है, देखिए। पहले 20 बार, फिर दूसरा हाथ ले लें। इससे आप अच्छे से कर पाएंगे, सही विधि के साथ कर पाएंगे। एक हाथ अपने नाभि के वहां रखें, दूसरा ऊपर, पेट अंदर जाएगा, श्वास बाहर आएगा, दोनों क्रियाएं साथ साथ चलेगी। ऐसे लगातार 5 से 10 मिनट तक कपालभाति का अभ्यास। जारी रखें। आराम से कपालभाति के अभ्यास को रोक दें। कपालभाति के बाद आप उज्जाई प्राणायाम से जुड़ जाएं। उज्जाई प्राणायाम एक बार देखिए। गले को हल्का सा सिकुड़ना है, आगे झुकाना, यहां से श्वास खींचना है। हो सकता है शुरू में आपके खांसी आए तो जोर से आप मुंह खोलें, जिह्वा बाहर निकालें और खांसे, और जो कफ यहाँ जमा हुआ था वो उस कंपन से, वाइब्रेशन से बाहर निकलेगा, तो उसको आप बाहर फेंक दें या हल्का सा अंदर निगल जाए। देखिए, अब आराम से जो कप बना उससे निकल जाए। फिर वापस इस अभ्यास को दोहराएंगे। हो सकता है आपकी आंखों में शुरू में जब भी आप अभ्यास करें तो आंखों में आंसू आ जाए, तो घबराए नहीं, एक सामान्य इसका एक अभ्यास है और इसके एक सामान्य इसका क्रिया का प्रतिक्रिया होता है, तो इसलिए सामान्य गति के साथ इस अभ्यास को करें। वापस ऐसे लंबा भी खींच सकते हैं आप, देखिए। वापस ये हमारा उज्जाई प्राणायाम बहुत अच्छा प्राणायाम है, जरूर करें। जालंधर बंद भी आप कर लें। जालंधर बंद में आपको श्वास भरना है, ठोडी को कंडकूप से लगाना है
और होल्ड रखना है, फिर दोनों नाक बंद करके गर्दन सीधी रखते हुए बाएं नाक से श्वास को बाहर छोड़ना है। लेकिन जालंधर बंद वो नहीं करे जिनके बीपी हाई है यानी हाई ब्लड प्रेशर है, वो उसको अवॉइड करें और सभी उस अभ्यास को कर सकते हैं। एक बार देखिए जालंधर बंद का अभ्यास हम करेंगे। वापस एक बार जालंधर बंद को समझ लें। श्वास भरना है, अंदर रोक के रखना है, ठोडी को कर्णकुप से लगाना है, दोनों नाक बंद करना है। ना तो श्वास नाक से निकालना या मुंह से निकालना। जब आपका मन हो कि अब श्वास निकालने की इच्छा हो रही है तो आप गर्दन सीधी करें, दाया नाक बंद करें, बाएं से श्वास निकाल दें। एक बार देखिए। आराम से पूरी आंखें खोल ले, रिलैक्स हो जाए। ये हमने जालंधर बंद का अभ्यास किया। अब हम सिंहासन का भी अभ्यास करेंगे। सिंहासन शेर की तरह में दहाड़ना है। ये भी हमारे गले के लिए और खांसी के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। एक बार देखिए, जो वज्रासन में बैठ सकते हैं वो ऐसे वज्रासन में बैठ जाएं सिंह की तरह, और हाथों को ऐसे पंजों को पीछे कर ले। पहले धीरे धीरे और ऐसे पूरा आंखें खोल के जिह्वा बाहर निकाल के ऐसे लगातार अभ्यास करना है। और फिर ऐसे गले पे हाथ फेरना है। जो यहाँ कंपन हुआ है, जो गर्माहट हुई है, उससे जो कब गले में जम जाता है वो बैलेंस रहेगा। आराम से पूरा शरीर ढीला छोड़ दें और रिलैक्स हो जाएं। ये सारे के सारे अभ्यास आप लगातार करें, एक ऊर्जा के साथ करें, प्रतिदिन करें, क्योंकि ये योग की डोज है, ये आप प्रतिदिन लें। आइए अब आप हमें इजाजत दें। प्रणाम।